ये देखो, पहले ट्रांजिशन सिंपल था लेकिन सिर्फ एक साउंड इफेक्ट ऐड करके ये सुपर सिनेमैटिक लगने लगा। आज मैंने दाविंची रिजॉल्व के फेयरलाइट पेज में बूस्ट इफेक्ट्स और ऑडियो ट्रांजिशंस को मास्टर किया। ये मेरा डे 18 है हमारे 30 डे वीडियो एडिटिंग चैलेंज का, और आज का गोल था साउंड इफेक्ट्स और ऑडियो ट्रांजिशन का यूज करके एडिट्स को सीमलेस और सिनेमैटिक बनाना। सबसे पहले फेयरलाइट पेज पे गया और एक बूस्ट साउंड इफेक्ट इंपोर्ट किया, फिर ऑडियो के फेड इन और फेड आउट एडजस्ट किए ताकि ट्रांजिशन स्मूथ लगे। ये देखो, नॉर्मल कट और बूस्ट ट्रांजिशंस के बीच का डिफरेंस, एक छोटा सा चेंज लेकिन एडिट इंस्टेंटली पॉलिश लगता है। एक सिंपल साउंड इफेक्ट भी एडिटिंग को नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकता है। तुम अपनी वीडियोस में कौन से साउंड इफेक्ट्स यूज करते हो बताओ, हो सकता है मैं नए आइडियाज ट्राई करूं।